गुड मॉर्निंग एवरीवन, वंस अगेन वेलकम इन हिस्ट्री क्लास। ऑल आर फाइन, आई होप यू आर डूइंग द स्टडी आल्सो प्रॉपरली, बट सम स्टूडेंट्स आर नॉट डूइंग द स्टडी प्रॉपरली। तो आई रिक्वेस्ट टू ऑल द स्टूडेंट्स, प्लीज डू योर वर्क ऑन टाइम। तो विच टॉपिक इज गोइंग ऑन? सोशलिज्म इन यूरोप एंड द रशियन रिवोल्यूशन। बिफोर दैट टॉपिक वी हैव स्टार्टेड अक्टूबर रिवोल्यूशन, यानी कि इन अक्टूबर रिवोल्यूशन आफ्टर द व्हाट हैपेंड, प्रोविजनल फॉल ऑफ गवर्नमेंट, फॉल डाउन, एंड देन हु हैज टेकन ऑल द पावर्स, लेनिन, यानी कि लेनिन बिकेम द मेन लीडर इन रशिया। तो व्हाट हैपेंड, यानी कि व्हाट चेंज आफ्टर अक्टूबर रिवोल्यूशन, व्हाट चेंजेस केम। फर्स्ट पॉइंट, द बोल्शेविक वर टोटली अपोज टू प्राइवेट प्रॉपर्टी। इट मीन्स बोल्शेविक डोंट इन फेवर कि प्राइवेट प्रॉपर्टी शुड बी देयर। He was saying कि property should be equally divided among the workers also. Second point, most industries and banks were nationalized. Nationalized means this meant the government took over the ownership and management. It means now banks and industries, they come under the control of the government. It means government will control and manage all the things in industries and in banks. And in which year? Up to November 1917, they have declared. Now, third point, land were declared social property and peasants were allowed to seize the land of the nobility. Now, land became the social property, not private property. Social means everybody can use, everybody can take. So, what happened? Peasants means farmers were allowed, yani they have given permission to seize. Seize means chheen lena kisi se. Seize the land of the nobility. Now the peasants, what they were doing? They were taking the lands from the nobles. It means, the third point, land were declared social property, not private property, and peasants were allowed, yani farmers ko kya permission de di gayi, to seize, yani chheen lena the land of the nobility. Fourth point, in cities Bolsheviks enforced the partition on what suggestion given? The partitions on large houses according to the family requirement. It means जो लार्ज हाउसेज है उनका partitions, उनका डिवाइडेशन होना चाहिए किसके अकॉर्डिंग, अकॉर्डिंग टू द फैमिली रिक्वायरमेंट, कि एक फैमिली में कितने मेंबर है उसके अकॉर्डिंग पूरे उसका हाउसेज का डिविजन होना चाहिए, partitions होना चाहिए. That suggestion was also given by the Bolsheviks. Fifth point, they banned the use of the old titles of aristocracy. Aristocracy means the class of people implied as upper class who possesses a hereditary rank and title. यानी कि जो पुराने titles या ranks थे उन सबको क्या कर दिया गया, हटा दिया गया, कि now they banned, they cannot use these types of titles and articles in the aristocracy, mainly rich people you can say that, या upper class. Now sixth point, the Bolshevik party was renamed the Russian Communist Party. Or what was the name of the Bolshevik party now? That they have changed their name, the Russian Communist Party. Seventh point, no uniforms for army and officials. And for the army and officials, they have started a new uniform. That was the name is given, Budenokha. Budenokha means name of the head. That was introduced after the revolution. And new uniform. So in the uniforms, what change is a head, Budenokha. And eighth point, secret police was started. Yani they have appointed the secret police also. That is the name given, Cheka. Was started to crush the opponents. Opponents means those who were opposing the Bolshevik ideas. So what they have done for that purpose, they have appointed a secret police and to crush the opponents of, or what was the name of that secret police? Cheka. So it means after the October Revolution, what changes came in the Russia and which type of new head was adopted? That is Budenokha, Budenokh. Budenokha. Now we will discuss next topic. Now we will discuss about making a socialist society. How? In the Russia socialist society frame, let us see. In the last paragraph I have written, I wrote the wrong spelling of Cheka, that is the correct spelling, Chekha.
I think I have written check. C-H-E-C-K. That is correct. It. Check. C-H-E-K-A. That is called secret police. Now we will revise making a socialist society. After the Civil War. It means Civil War. What happened after the First World War? It means Russia dropped out First World War. For that purpose, what happened? France, Britain and America were angry. And during the Civil War, how that Civil War was happened? That we can see after the First World War. The country was divided into mainly three groups. What were the three groups? Bolsheviks. We can say that red, greens and whites. Red, Bolsheviks. Green, who were social revolutionaries, socialist revolutionaries. And whites, pro-jaralists. यानी कि सिविल वॉर क्या होता है, यानी कि सिविलियंस लोग, यानी कि आम लोग जो अपनी ही गवर्नमेंट के खिलाफ कुछ आवाज उठाते हैं, उसको अपोज करते हैं, दैट इज कॉल्ड द सिविल वॉर विद इन द सेम कंट्री. अपनी ही कंट्री में कोई वॉर करना, दैट इज कॉल्ड सिविल वॉर. तो आफ्टर दैट व्हाट हैपेंड, और दैट सिविल वॉर मेनली स्टार्टेड इन विच ईयर टू विच ईयर 1918 to 21. यानी कि सिविल वॉर स्टार्टेड 1918 to 1921. After the Civil War, what happened? Centralized planning was introduced. So, firstly, we will see what is the meaning of centralized planning. Centralized planning, officials assess how the economy could work and set targets for a 5-year period. It means, if they will adopt the 5-year plan, so what will be happen? Productions will improve, or when production will improve, so what will be happen? Economy will reform. Yani ki centralized plan se unhone kya kiya, they have made a plan for that purpose. But they have decided according to that means productions will improve, and when production will improve to automatically country's economy will reform. So yani ki unhone ek proper planning banayi iske liye. Was introduced, an assessment of economy was done and set targets for 5-year plans. For that purpose they have adopted the 5-year plans. Yeah. 5-year plans जिसको हम बोल सकते हैं पंचवर्षीय योजनाएं. Our country India is also adopted पंचवर्षीय परियोजना, यानी कि 5-year plan. But in the two years plan, the first fix all prices. What they have done in the 2 years plan, they have decided fix all the prices to promote industrial growth. During the first two plans, यानी कि two plans में उन्होंने क्या किया कि एक इकोनॉमी डेवलप की जाएगी एक प्रॉपर वे में प्रमोट, और मेनली किसको प्रमोट करेंगे, वो इंडस्ट्रियल ग्रोथ को. इंडस्ट्रियल ग्रोथ यानी कि सबसे ज्यादा किसको इंप्रूव करवाएंगे, इंडस्ट्री. जब इंडस्ट्री ज्यादा से ज्यादा ग्रोथ होगी तो व्हाट विल बी हैपन, ऑटोमेटिकली इकोनॉमी विल इंप्रूव. तो यानी कि फर्स्ट टू प्लान्स में दे अडॉप्टेड द 5 ईयर्स प्लान्स. After 5 years, they are making their program and policies. But within 2-5 years plans, which policy they adopted? But they have want to increase industrial growth. So what happened? Industrial growth. So yani all prices in the industrial growth. What they have done? All prices to promote industrial growth during the first two plans. Or it led to. Or iski wajah se kya hua wahan par? Economic growth. It led to economic growth. So what happened due to the centralized plan? Led to economic growth. यानी कि उन्होंने जो 5-year plan adopt किया, इससे क्या बनगा? Production ज़्यादा हुआ, production ज़्यादा हुआ तो क्या होगा? Economy में reform हुआ, economy में reform हुआ तो country का जो growth है economic, वो क्या हुआ? Growth हुआ, ज़्यादा से ज़्यादा होने लगा. Industrial production increased by 100 यानी कि 100% बढ़ गया industrial production. New for that purpose, new factory cities were established. यानी कि for प्रोडक्शन ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन हो, इन्होंने न्यू न्यू फैक्ट्रीज लगानी शुरू कर दी अलग अलग सिटीज में. एंड स्कूलिंग सिस्टम्स एंड यूनिवर्सिटीज वर डेवलप, यानी कि स्कूलिंग एंड यूनिवर्सिटीज वर आल्सो डेवलप. अरेंजमेंट्स वर मेड फॉर पीजेंट्स एंड फैक्ट्री वर्कर्स टू एंटर यूनिवर्सिटीज, ताकि वो लोग भी एंटर करे, पढ़ाई लिखाई करे, वर्कर्स और पीजेंट्स भी यूनिवर्सिटीज में और स्कूलिंग सिस्टम के थ्रू. क्रेचीज, क्रेचीज मीन्स a place where small children are looked after while their parents are working. यानि एक ऐसा प्लेस जहां पर बच्चों को रखा जाता है जब उनके माँ बाप किसी फैक्ट्रीज में काम करते हो या कहीं अदर प्लेस पर काम करते हो, तो जहां पर बच्चों को देख रेख की जाती है, दैट इज दैट प्लेस इज कॉल्ड द क्रेचीज.
were established in factories for children. Now, why these places were established? So, women can also do work here. ताकि विमेंस भी इजिली काम कर सके यहाँ पर. और जब विमेंस भी काम करेंगे तो फैक्ट्री में क्या होगा, प्रोडक्शन ज्यादा से ज्यादा होगा. और फॉर दैट पर्पज नेक्स्ट वर्ड दे होगा चीप पब्लिक हेल्थ केयर वॉज ऑल्सो प्रोवाइडेड, यानी कि दे हैव प्रोवाइडेड द चीप पब्लिक हेल्थ केयर फैसिलिटीज ऑल्सो, बट देर वर द सम नेगेटिव एस्पेक्ट ऑल्सो फॉर दैट. बट रैपिड कंस्ट्रक्शन लेड टू पुअर वर्किंग कंडीशन. अब इन्होंने ये तो प्लान बना लिया था कि 5 ईयर प्लान में प्रोडक्शन ज्यादा से ज्यादा करना है, पर जो इससे कंटिन्यूअसली जो काम हो रहा था उससे उनकी जो पुअर वर्किंग कंडीशंस थी वो क्या हो गई, धीरे धीरे खराब होती जा रही थी इनकी वर्कर्स की. एंड सेकंड पॉइंट, वर्कर्स लीव्ड ए हार्ड लाइफ्स, एज ए रिजल्ट देयर वर 550 स्टॉपेजेस ऑफ वर्क इन द फर्स्ट 5 ईयर अलोन. अब बिना फैक्ट्रीज में बिना रुके काम होने लगा फटाफट, क्योंकि क्या करना था हमें तो वहां पर इकोनॉमी ग्रोथ करना था. इकोनॉमी ग्रोथ करने के लिए क्या करना पड़ेगा, प्रोडक्शन को ज्यादा से ज्यादा बढ़ाना होगा. एंड द वर्कर्स लैक बेसिक फैसिलिटीज, सच पीपल हैड टू क्लाइंब डाउन फ्रॉम द फोर्थ फ्लोर एंड डैश अक्रॉस द स्ट्रीट्स इन ऑर्डर टू गो टू टॉयलेट. पर बेसिक फैसिलिटीज एट प्रेजेंट दे वर नॉट हैविंग. चीप पब्लिक हेल्थ फैसिलिटीज ऑल्सो प्रोवाइडेड बट दे वर वेरी चीप, यानी कि प्रॉपरली दे वर नॉट एंजॉइंग ऑल द फैसिलिटीज. यानी कि दीज हाउ द वी हैव डिस्कस मेकिंग ए सोशलिस्ट सोसाइटी, यानी कि दीज आर द पॉइंट. इन दैट पॉइंट वी विल थिंक अबाउट द सेंट्रलाइज प्लानिंग, यानी कि वेट टाइप ऑफ सेंट्रलाइज प्लानिंग दे अडोप्टेड फर्स्ट 5 ईयर प्लान, जिसको हम बोल सकते हैं पंचवर्षीय योजना. इंडिया ऑल्सो अडोप्टेड दैट सिस्टम. और इन द फर्स्ट 2 प्लान दे हैव फोकस ऑन द, किसके ऊपर उन्होंने फोकस दिया, इंडस्ट्रियल ग्रोथ, यानी कि इंडस्ट्रियल ग्रोथ शुड बी मोर एंड मोर. और व्हेन इंडस्ट्रियल ग्रोथ वुड हैव मोर एंड मोर, व्हाट वुड बी हैपन, इट मींस वर्कर्स विल गेट द इजीली वर्क ऑल्सो. व्हेन दे विल गेट द वर्क तो ऑटोमेटिकली देयर वर्किंग कंडीशन विल ऑल्सो इम्प्रूव. बट कंटिन्यूअसली दे वर डूइंग द वर्क, व्हाट हैपन इन द 550 स्टॉपेज दे वर डूइंग द वर्क कंटिन्यूअसली, तो आफ्टर दैट द वर्किंग कंडीशन वॉज ऑल्सो नॉट गुड because they were doing the work continuously. For that purpose, industrial production increased by 100%. New factory cities were established. Schooling system and universities also developed. So workers and peasants can also take participate. They can also enter in the universities. Crèches were also established in factories for children of women workers. ताकि वीमेन वर्कर्स भी इजिली काम कर सके, ताकि उनके बच्चों को वहां रखा जाए क्रेचेस में और दे कैन डू वर्क इन द फैक्ट्रीज. एंड चीप पब्लिक हेल्थ केयर वॉज ऑल्सो प्रोवाइडेड. नाउ वी विल डिस्कस नेक्स्ट टॉपिक. नाउ वी विल डिस्कस अबाउट द कलेक्टिवाइजेशन बाय स्टालिन. व्हाट वॉज द दैट पॉलिसी अडोप्टेड बाय द स्टालिन. कलेक्टिवाइजेशन पॉलिसी वॉज वेरी हार्श अडोप्टेड बाय द स्टालिन. And why that policy adopted by the Stalin? We can see this year 1927 to 1928. What happened in Russia? Grain problem. Yani ki grain shortage. Why? The towns in Soviet Russia were facing an acute problems of grain supplies. The government fixed prices at which grain must be sold, but the peasants refused to sell their grains in government buyers at these prices. So Stalin. Who had it? And after when Stalin became the leader, after the death of Lenin. दोनों नेम क्या है, मिलते जुलते हैं pronunciation, Stalin and Lenin. Introduce emergency measures. What emergency measures adopted by the Stalin? Firstly, he has done. What were thinking about to that? He was thinking Stalin who had it the party after the death of the Lenin. Introduce some emergency measures. He believed that rich peasants and traders in the countryside were holding stocks in the hope of higher prices. Stalin को क्या लगता था, जो भी रिच लैंड ओनर्स हैं या जो रिच लोग हैं वो पूरी फसल को क्या कर लेते, स्टोक करके रख लेते, जब उनको उसके ऊपर हायर प्राइसेस मिलेंगे तब वो उसको मार्केट में सेल करेंगे. तो what followed by Stalin collectivization program? तो इसके लिए Stalin ने क्या प्रोग्राम अडोप्ट किया. Firstly, what he has done for that, speculations had to be stopped. Speculation यानी कि जो उनका जमा बंद था वो सब रोक दिया गया, जो उन्होंने स्टोर करके रखा होता. And supplies
कॉन्फिस्टिकेटेड यानी जो सप्लाईज थी उसके ऊपर रोक लगा दी गई, छीन ली गई उनसे। 1928 सुपरविजन ऑफ कुलुक्स, 1928 में किसके ऊपर सुपरविजन किया गया, कुलुक्स मतलब वेल टू डू पीजेंट्स, वेल टू डू पीजेंट्स। आफ्टर दैट तो व्हाट फॉर दैट पर्पज व्हाट अडॉप्टेड, फार्म कलेक्टिवाइजेशन एंड मॉडर्नाइजेशन, दीज टू वर्ड्स यूज बाय द स्टालिन, कलेक्टिवाइजेशन एंड मॉडर्नाइजेशन, यानी कि फॉर दैट पर्पज व्हाट ही हैज अडॉप्टेड फॉर मॉडर्नाइजिंग फार्म्स, कुलुक्स टू बी इलिमिनेटेड इन ऑर्डर टू एस्टैब्लिश स्टेट कंट्रोल्ड फार्म, यानी कि फॉर द मॉडर्नाइजिंग द फार्म्स, कुलुक्स का मतलब क्या था, वेल टू डू पीजेंट्स, इलिमिनेट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, स्टेट के पास पूरा कंट्रोल होना चाहिए फार्म्स के ऊपर। इन 1929 कलेक्टिव फार्म्स यानी कि कोलखोज, व्हाट इज द नेम ऑफ गिवन, कलेक्टिव फार्म्स का मतलब क्या था, कोलखोज, यानी कि ऑल द पीजेंट्स विल डू वर्क टूगेदर, बिकेम मोर प्रोमिनेंट एंड प्रॉफिट ऑफ कोलखोज वॉज शेयर, यानी कि जो भी उसमें से प्रॉफिट होगा वो शेयर इक्वली शेयर करेंगे उसमें से। बट व्हाट हैपेंड, दोज हु रेजिस्टेड कलेक्टिवाइजेशंस वर सीवियरली पनिश्ड, यानी कि ऑल फार्मर्स वर नॉट हैप्पी, दे वर थिंकिंग कि दे वर अगेंस्ट बिकॉज दे डिडंट गेट द हाइयर प्राइसेस। तो 1929 द पार्टी फोर्स ऑल द फार्मर्स टू कल्टिवेट टू कलेक्ट इन कलेक्टिव फार्म्स कोलखोज। बट व्हाट हैपेंड, 19 वी कैन सी वन इंसिडेंट ऑल्सो हियर, 1929 to 1930 कलेक्टिवाइजेशन अडोप्टेड वॉज नॉट एबल टू इंक्रीज द प्रोडक्शन, यानी कि कलेक्टिवाइजेशन प्रोग्राम वॉज अडोप्टेड बाई द स्टालिन, बट आफ्टर दैट ही कुडंट सोल्व द प्रॉब्लम ऑफ द प्रोडक्शन, इट मीन्स पीजेंट्स वर कंपेल्ड इन द कोलखोज, व्हाट हैपेंड, पीजेंट्स वर कंपेल्ड टू वर्क इन द कोलखोज, पीजेंट्स रेजिस्टेड द अथॉरिटीज एंड देयर लाइफ स्टॉक्स वर डिस्ट्रॉयड, इट रिजल्टेड इन द डिक्लाइन ऑफ कैटल, policies of deportations and severe punishment was followed for all those who refused to do so. So there was no such increase in the production, and there was no increase in the production food grain. Even his party members criticized Stalin the way the policy was followed. So yani that types collectivization policies adopted by the Stalin, now that policy was very harsh. According to that farmers, yani all the farmers will, what will they will do, they will cultivate the farms equally and all the shares they will share equally, they will share. So it means that policies was not good, and most of the peasants and farmers criticized, why, because now they were not free, now they are compelled to, you have to do work only here. So now that is the word, two words main came, kuluks means well to do peasants or kolkhoz, collective farms. Now we will discuss next topic. Now we will discuss the last topic of that chapter, the global influence of the Russian Revolution and the USSR, and how the Russian Revolution affect all over the world and the USSR. Firstly, what happened after the Russian Revolution, end of monarchy, यानी कि monarchy fall down from the Russia टू फॉर्म ए नेशन स्टेट, यानी कि मोनार्की सिस्टम खत्म होकर अब रशिया क्या बन गए, नेशन स्टेट। सेकेंड, कोमिंटर्न, कोमिंटर्न वॉज फॉर्म इन 1919 टू प्रोपोगेट कम्युनिज्म, यानी कि इन 1919 to 1943 दैट वॉज एडवोकेटेड, यानी कि फॉर्म बाय द, वी कैन से दैट कोमिंटर्न थर्ड इंटरनेशनल दैट वॉज फॉर्म बाय द लेनिन, और वट वॉज द मेन नेम ऑफ दैट, वाई दैट कोमिंटर्न वॉज फॉर्म, टू प्रोपोगेट कम्युनिज्म, टू एडवोकेट द आइडियाज ऑफ कम्युनिज्म, प्रैक्टिकली हाउ इट इज पॉसिबल कम्युनिज्म वर्ड्स या सोशलिस्ट वर्ड। थर्ड, व्हाट इफेक्ट केम, इंडस्ट्रीज एंड बैंक्स वर नेशनलाइज, यानी कि इंडस्ट्रीज और बैंक्स क्या कर दिए गए, नेशनलाइज। इकोनॉमिक प्लानिंग, रशिया वॉज द फर्स्ट कंट्री टू इंट्रोड्यूस 5-year plans,
यानी कि रशिया वॉज द फर्स्ट कंट्री टू इंट्रोड्यूस 5-year प्लान्स फॉर द इकोनॉमी डेवलपमेंट, यानी कि टू प्रमोट इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन। एंड फिफ्थ, सोशलिस्ट वर यूनाइटेड अगेंस्ट कैपिटलिस्ट, यानी कि सोशलिस्ट वर अगेंस्ट द कैपिटलिस्ट। व्हाट इज द मीनिंग सोशलिस्ट, मतलब प्रॉपर्टी शुड बी डिवाइडेड इक्वलिटी अमंग ऑल द पीपल एंड शेयर्ड ऑल्सो इक्वली डिवाइडेड, एंड इट मीन्स गवर्नमेंट कैन नॉट इंटरफेयर, गवर्नमेंट कैन इंटरफेयर फॉर द इक्वली डिस्ट्रीब्यूशन। एंड कैपिटलिस्ट मीन्स इंडिविजुअल्स ओनरशिप एंड गवर्नमेंट कैन नॉट इंटरवन, यानी कि इसमें गवर्नमेंट बीच में नहीं आ सकती, यानी कि अपने अधिकार कर सकते हैं इंडिविजुअल, एक अपने पास रख सकते थे। और सोशलिस्ट क्या कहते थे कि प्राइवेट प्रॉपर्टी इज द रूट ऑफ ऑल सोशल इज, तो दैट्स वाई सोशलिस्ट वर यूनाइटेड, यानी कि इनके खिलाफ थे, किस वर्ड के खिलाफ थे, कैपिटलिस्ट के खिलाफ। तो चाइना, नॉर्थ कोरिया, वियतनाम एक्सेप्टेड कम्युनिज्म वर्ड, यानी कि चाइना, नॉर्थ कोरिया, नॉट ओनली रशिया, यानी कि मैनी अदर कंट्रीज ऑल्सो, चाइना, नॉर्थ कोरिया, वियतनाम एक्सेप्टेड कम्युनिज्म, बट यूएसए डिडंट एक्सेप्ट द वर्ड कम्युनिज्म बिकॉज यूएसए वॉज ए कैपिटलिस्ट कंट्री। तो इट मीन्स इन द रशिया और यूएसए दे हैव स्टार्टेड द कोल्ड वॉर, यानी कि दोनों के बीच में आपस में वो उसके बारे में कुछ बात बोलता, वो उसके बारे में बोलता, एक्चुअल फाइट नहीं पर रियल एक मतलब कोल्ड वॉर के रूप में दोनों में बातें होने लगी यूएसए रशिया में। यूएसएसआर कम्युनिस्ट यूनिवर्सिटीज ऑफ द वर्कर्स ऑफ द ईस्ट, यानी कि फॉर दैट पर्पज इन द यूएसएसआर मैनी कम्युनिस्ट यूनिवर्सिटीज दे हैव ओपन फॉर द वर्कर्स ऑफ द ईस्ट। सेकेंड वर्ल्ड वॉर ऑल्सो स्टार्टेड, सेकेंड वर्ल्ड वॉर इन विच ईयर 1939-1945। तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर यूएसएसआर हैड गिवन सोशलिज्म ए ग्लोबल फेस, यानी कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर तक आते आते यूएसएसआर हैड गिवन, यानी कि यूएसएसआर ने सोशलिज्म को क्या कर दिया, ऑल ओवर वर्ल्ड में एक रूप दे दिया एक नया। बाय द एंड ऑफ द 20th सेंचुरी द इंटरनेशनल रेपुटेशन ऑफ द यूएसएसआर एज ए सोशलिस्ट कंट्री हैड डिक्लाइंड, बट 20th सेंचुरी तक आते आते इंटरनेशनल लेवल पर ये जो सोशलिस्ट वर्ड यूज किया है, सोशलिस्ट कंट्री था जो यूएसएसआर, इसका प्रभाव कम होने लगा। मैनी कंट्रीज अडोप्टेड द सोशलिस्ट आइडियल बट इन द एक्चुअल फॉर्म, यानी कि जैसे रशिया ने अडोप्ट किया सेम एज इट इज दैट वर्ड एड नहीं किया, इवन आवर कंट्री ऑल्सो अडोप्टेड दैट वर्ड सोशलिस्ट बट नॉट इन एक्चुअल फॉर्म लाइक रशिया। तो आफ्टर द सेकेंड वर्ल्ड वॉर, आफ्टर द सेकेंड वर्ल्ड वॉर यानी कि यूएसएसआर, रशिया बिकेम ए वेरी सुपर पावर, यानी कि इसने सुपर पावर ये दिखा दी कि एक बैकवर्ड नेशन से निकलकर कैसे एक सुपर पावर बन सकता है, और पूरे वर्ल्ड में किस आइडियाज को इन्होंने डेवलप कर दिया, सोशलिस्ट वर्ल्ड पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड दे हैव इम्पैक्ट दैट वर्ड सोशलिस्ट। तो इट मीन्स आवर सेकंड चैप्टर कंप्लीटेड, सोशलिज्म इन यूरोप एंड द रशियन रिवोल्यूशन। नाउ वी विल डिस्कस द नेक्स्ट चैप्टर इन नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू।